Morning, my dear students. How are you? I hope you all will be fine. So, in English literature, chapter Rain, today I will explain you word meaning and make sentences. So, your first word is around. Around means in all direction, मतलब चारों ओर. Second is fall. Fall means drop, यानी गिरना. Third is field, means plain, यानी मैदान. Fourth is सी मतलब ओशियन मतलब समुद्र. देन मेक सेंटेंसेस. फर्स्ट वर्ड इज रेन. आई लाइक रेन ड्रॉप्स. मुझे रेन ड्रॉप्स पसंद हैं. सेकेंड इज ट्री. देयर इज एन एप्पल ट्री इन द पार्क. एप्पल का ट्री पार्क में है. देन फील्ड. फार्मर इज वर्किंग इन द फील्ड, यानी फार्मर खेत में काम कर रहे हैं. देन सी. द सी वाटर इज सॉल्टी. समुद्र का पानी नमकीला होता है, यानी सॉल्टी होता है. सो यू हैव टू डू द वर्क इन योर इंग्लिश लिटरेचर नोटबुक. ओके, बाय स्टूडेंट्स, टेक केयर.